ये माइक ये ऑपरेट आप कर रहे हैं ना? ये माइक इतना प्रोट्यूट क्यों कर रहा है? फ्रेंड्स, गुड इवनिंग. वी हैव जस्ट हर्ड द प्राइम मिनिस्टर स्पीक फॉर मीरठ. A very disturbed Prime Minister indeed. He talked about demonetization. He talked about the surgical operation. He found abbreviations for the Congress Party, the SP, and for everybody under the sun, including the opposition, including all the opposition parties. The Prime Minister is in great leisure to find abbreviations instead of delivering on what the roadmap ahead is. We heard him speak on issues on demonetization, which is one of the areas he's extremely worried on. Demonetization has worried the Prime Minister because he has realized the fault regions, what demonetization has done across the country. He's talked about surgical operations too. And yet again, I would like to tell you that when he talks about surgical operations, I would like to ask the Prime Minister a very simple question. The DGMO reported that the surgical operation happened on the LOC. But the Prime Minister's reference was to POK. My simple question to the Prime Minister of India is, when he says that this is Pakistan ka dharti, I want to know when was this exchange that took place, that POK became part of Pakistan's territory. I want to ask the Prime Minister today to make it clear, when did POK become part of Pakistan's territory? Is it correct for the Prime Minister of India to say this? If anybody else in any political party said this, he would be immediately painted as anti-national. The Prime Minister of India needs to withdraw the statement. In Meerut, he said this, that he talked about a surgical operation in the land of Pakistan. While we know the operation was in POK, the question is, if you try to do certain things, lies are never converted into facts. And the ground reality is that you have tried to politicize the Indian Army. And I want to draw your attention to a surgical strike on the dignity and honor of our BSF Jawans. I have a clipping here for your perusal, to you to understand what is the ground reality of our Jawans who are fighting for this country. I have the Jawan's wife's address to the Prime Minister through a video
clipping. I'd like to play it for your perusal. मैं आपसे ये पूछने चाहता हूं ये जो आपने क्लिपिंग देखा, तेज बहादुर यादव का पत्नी है ये, हम यही पूछ रहे हैं, किस कंस्टेबल ने क्या गलती किया? पेट भर का खाना मांगा, गलती नंबर वन। गलती नंबर टू, रिकॉर्डिंग कर देशवासियों को समझाया और इसके लिए इनका अरेस्ट किया गया। बीएसएफ तो डिनाई करते हैं कि ऐसा कुछ हुआ नहीं, लेकिन सच्चाई क्या है, उन्हें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है। ये सरकार जो फौज बीएसएफ की बातें के बारे में कहते हैं और राजनीति करते हैं उनके नाम पर, ये हालात है। ये महिला एक कंस्टेबल का बीबी है, रो रही है बेचारी, और मैं आपके सामने ये रखने चाहता हूं कि ये हालात होगा जवानों का, आपका पॉलिटिक्स वोट गार्नर करने वाला मशीन जो है, मशीनरी है। नेशनलिज्म की बात करते हैं आप, काय का नेशनलिज्म की बात करते हैं आप, इस देशवासी देख रहे हैं। आज सोशल मीडिया पर यह वायरल हो चुका है। इन हालातों में प्रधानमंत्री जी आप मेरठ में भाषण दे रहे हैं, आप कहते हैं कि पाकिस्तान की टेरिटरी पर अटैक किया गया था, लेकिन सच्चाई तो यह है पीओके, और आप कहते हैं कि पाकिस्तान टेरिटरी। क्वेश्चन नंबर पहले क्वेश्चन ये पूछते हैं कि पीओके
पाकिस्तान का टेरिटरी कब से बना। कोई और पॉलिटिकल पार्टी का लीडर अगर ऐसा कुछ कहता उसको तो आप एंटी नेशनल एस्टैब्लिश करते हैं। और आज आप प्रधानमंत्री इस देश का, यही गलती किया इन्होंने। मैं ये भी मान सकता हूं कि इनका स्पीच राइटरों, स्वाभाविक है कि जवाब ये देंगे कि स्पीच राइटरों से गलती हुआ, लेकिन हम समझते हैं कोई भी भाषण कोई भी नेता दें तो एक बार तो पढ़कर तो देखें क्या है। जब भी एक एक्टर स्टेज पर आते हैं एक बार तो स्क्रिप्ट देखते हैं कि हमें क्या बोलना है। अगर आप एग्री करते हैं तो आप पढ़ते हैं वो स्क्रिप्ट। प्रधानमंत्री देशवासियों को बताएं कि इनका मतलब क्या था। और प्रधानमंत्री जी ने आज स्कैम का एब्रिवेशन हमें समझाया। देखिए प्रधानमंत्री को अंग्रेजी बहुत पसंद है, लेकिन हम उनको स्कैम का मतलब हिंदी में समझाएंगे। स्कैम हिंदी में जैसे लिखते हैं, स सत्ता भोगी, क कपटा डोंगी और म अमित शाह मोदी। ये हमें भी आता है ये सब खेल, लेकिन सीरियस प्राइम मिनिस्टर है इस देश का, ये कोई पार्टी का स्पोक्समैन नहीं है जो एब्रिवेशन बनाए पॉलिटिकल पार्टीज का, ओपोजिशन लीडर्स का। एक प्रधानमंत्री का काम है ये एब्रिवेशन बनाना। मैं 5 एब्रिवेशन देता हूं भारतीय जनता पार्टी का। भगोड़ा जुताओ पार्टी, मैं गलत हूं? भाई भतीजावाद पार्टी, क्या मैं गलत हूं इस पर? भाईचारा जलाओ पार्टी, भ्रष्टाचार जगाओ पार्टी, ब्रह्म जल पार्टी। देखिए इन एब्रिवेशनों का जमाना निकल गया है, 2 से 3 साल होने वाला है। आपने क्या किया? डिमोनेटाइजेशन लाया, लोगों का कमाया हुआ पैसे आपने उसको कागज में कन्वर्ट किया। बहुत बहादुर काम किया आपने। ब्लैक मनी था, किधर है ब्लैक मनी? अभी तक गिनते रह गए कि कितना ब्लैक मनी आया, कितना पैसा इन्होंने डिमोनेटाइज किया, जवाब नहीं दिया। और अब कहते हैं कि डिमोनेटाइजेशन का मतलब डिजिटलाइजेशन है। और इनसे पूछिए हिंदुस्तान का कितना टेरिटरी इंटरनेट कवर्ड है। किसान लोगों को डिजिटल टेक्नोलॉजी पर इन्होंने ले खड़ा करा, लेकिन क्या कर सकते हैं ये बेचारे? मतलब कुछ पॉलिटिकल था, इलेक्शन जीतने के लिए ये सब किया गया था, लेकिन अब जब देखते हैं कि इलेक्शन हारने वाले हैं तो फिर शुरू वही एब्रिवेशन। स्कैम का मतलब क्या है? अरे स्कैम का मतलब मैं बताता हूं आपको। आपने स्कैमस्टर्स का नाम क्यों नहीं लिया? क्योंकि स्कैमस्टर्स जो है आपके पार्टी में है, भगोड़ों को भरकर रखा है आपने। जो पार्टी छोड़ने वाले हैं टिकट नहीं मिला तो उधर है वेलकम, और फिर हमें कहते हैं कि हम स्कैम किए। स्कैमस्टर्स तो वही है, भारतीय जनता पार्टी में है स्कैमस्टर्स। और डीमोनेटाइजेशन सबसे बड़ा स्कैम हिंदुस्तान पर। बस इतना ही कहना था। प्रश्न हम पूछने चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर को, और वो इश्यू है इस कंस्टेबल के विषय में। द गवर्नमेंट शुड लॉन्च एन इंक्वायरी इन टू द एलिगेशंस ऑफ द कंस्टेबल यादव। द फैमिली ऑफ कंस्टेबल यादव शुड बी इन्फॉर्म्ड ऑफ हिज स्टेटस एंड वेयरअबाउट्स। कंस्टेबल यादव इज टू बी रिलीज्ड इमीडिएटली फ्रॉम एनी अनलॉफुल कन्फाइनमेंट। PM should explain to the country why jawans are served. I repeat, why jawans are served substandard food at a time, and must apologize to the nation, promising such incidents do not happen again. ORoP should be implemented forthwith. Discrimination between armed forces and civilian employees should be redressed forthwith, including issues of equivalent status of disability. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मेरठ में भाषण में किसानों का कर्ज माफ करने की बात किया।
मैंने इनको नाम तो दिया है, अभी आपके सामने पढ़ा, ब्रह्म जल पार्टी। ब्रह्म है पूरा, और उसमें सबसे बड़ा ब्रह्म यह है कि देखिए किसानों का जो डेट है वो हम रिलीफ देंगे। अरे भैया इनसे पूछिए छत्तीसगढ़ में क्या हुआ, क्या उन्होंने रिलीफ दिया? मध्य प्रदेश में क्या हुआ, रिलीफ दिया? और इनके अपने स्टेट्स है, गुजरात है, वहां क्या हुआ? कुछ भी तो नहीं हुआ। बस मैं इतना ही आपके सामने रखने चाहता हूं। दो चीजें रखा है मैंने, एक तो कांस्टेबल यादव के विषय में, और एक प्रधानमंत्री ने पीओके को कब पाकिस्तान को दिया। इन प्रश्न चिन्ह लगा है इन सब क्वेश्चनों पर, और प्राइम मिनिस्टर बता दे कि क्या मतलब है और क्यों ये कर रहे हैं। थैंक यू। कपटी डोंगी, मेरा मतलब ये स्कैम, ये एब्रीवेशन से ये नहीं था कि हमारे पास इतना फ्री टाइम है कि हम पीएमओ जैसे एब्रीवेशंस बनाएं, लेकिन ये जो एब्रीवेशन से मुझे एक बीजेपी के वर्कर से मिला है, हमें इस पर कुछ मेहनत करने का नहीं जरूरत पड़ा, ये सब बीजेपी के लोगों ने बनाकर दिया है और उनको पता है क्या हो रहा है अंदर, तो सच्चाई उन्होंने पेश किया, मैं आपके सामने पेश किया हूं। थैंक यू। एनी मोर क्वेश्चंस?